भारत की आजादी के संघर्ष को दिशा देने वाले मंत्र वंदे मातरम कांग्रेस की तुष्टीकरण की राजनीति का पहला और सबसे बड़ा शिकार बनी थी। यानी तब तक मजहब को इससे कोई खतरा नहीं था, खतरा केवल कुछ चंद लोगों की राजनीति को था। यह विरोध किसी धर्म से नहीं बल्कि खिलाफत की राजनीति से निकला था। वंदे मातरम धरती माता की वंदना है, भारतीय आत्मा की पुकार है। इसके साथ किया गया समझौता एक गीत का अपमान नहीं, यह भारत के राष्ट्र। इसलिए निर्विवाद रूप से कहा जाना चाहिए कि वंदे मातरम का विरोध न धार्मिक था, एक राजनीतिक विरोध था और राजनीतिक विरोध है उसके उस सांस्कृतिक भावना को जो राष्ट्रवाद की एक अभिव्यक्ति के रूप में हम सबके सामने हो सकती है, जो हमारा वैदिक उद्घोष था, माता भूमि पुत्रोहम पृथिव्या का, उस भाव की अभिव्यक्ति का एक माध्यम यह गीत बना। पहली बार भारत माता एक भूभाग मात्र नहीं थी बल्कि हर भारतीय की भावना बनी थी। पहली बार स्वाधीनता एक राजनीति मात्र नहीं थी बल्कि हर भारतीय के लिए एक साधना बनी थी। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने राष्ट्र की सोई हुई आत्मा को जगाने का संकल्प इस गीत के माध्यम से लिया था और सुजलाम सुफलाम मलयज शीतलाम सस्य श्यामलाम मातरम की पंक्तियों ने भारतीय मानस में चेतना का संचार किया। इस एक पंक्ति में भारत की प्रकृति, भारत की समृद्धि, भारत का सौंदर्य और भारत की शक्ति एक साथ मूर्तिमान हो उठी। महोदय, 1905 में जब ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बंगाल विभाजन की नींव रखने का कुत्सित प्रयास किया था, तब भारत की जनता ने प्रतिशोध के रूप में जो हथियार उठाया था वह हथियार वंदे मातरम का था। प्रभात फेरियां, सत्याग्रह, स्वाधीनता का गान वंदे मातरम बन गया। रविंद्रनाथ ठाकुर ने इसे भारत की आत्मा कहा, अरविंद घोष ने इसे मंत्र कहा। वंदे मातरम बंग भंग आंदोलन का प्राण बन गया। इस गीत की गूंज विद्यालयों, सभाओं, जुलूसों और हर उस मार्ग पर सुनाई देती थी जहां पर स्वतंत्रता का स्वप्न जीवित था। फांसी पर चढ़ते हुए क्रांतिकारियों के अधरों पर अंतिम उच्चारण था वंदे मातरम। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने जब इसे अपने स्वर में गाया तो यह केवल गीत नहीं रहा बल्कि भारत की एक आध्यात्मिक अनुभूति बन गई। यह वही क्षण था जब वंदे मातरम काव्य से निकलकर आंदोलन और राष्ट्रभक्ति की ऊर्जा भी बन गया। 1950 में 24 जनवरी को संविधान सभा ने इसे राष्ट्रगीत के रूप में स्थान दिया। यही वह दिन है जब उत्तर प्रदेश को भी, यानी संयुक्त प्रांत को भी उत्तर प्रदेश के रूप में मान्यता मिलती है। एक साथ मान्यता मिलती है वंदे मातरम को राष्ट्रगीत के रूप में और संयुक्त प्रांत आगरा एंड अवध को उत्तर प्रदेश के रूप में मान्यता मिलती है। वंदे मातरम पर हमला आज से नहीं हो रहा है, जैसे एक प्रवृत्ति चली आई है।
स्वतंत्रता से पहले भी दुर्भाग्यपूर्ण था कि जब अंग्रेजों का विरोध करने वाली कांग्रेस भी उस दबाव में झुकती हुई दिखाई दी थी। भारत की आजादी के संघर्ष को दिशा देने वाले मंत्र वंदे मातरम कांग्रेस की तुष्टीकरण की राजनीति का पहला और सबसे बड़ा शिकार बनी थी। यानी 6 छंदों में गाया जाने वाला जो राष्ट्रगीत है उसको काट करके 2 छंदों तक सीमित करना, ये किसी मजहबी मजबूरी का नतीजा था या सत्ता बचाने के लिए राष्ट्र चेतना को गिरवी रखने की एक सुनियोजित साजिश। मौलाना अब्दुल कलाम आजाद जैसे नेता इसका समर्थन करते थे। किसी ने भी तब इसे इस्लाम विरोधी नहीं कहा, यानी तब तक मजहब को इससे कोई खतरा नहीं था। खतरा केवल कुछ चंद लोगों की राजनीति को था। बंगाल कांग्रेस के नेता ये रसूल ने स्पष्ट कहा कि वंदे मातरम को इस्लाम विरोधी बताने का कोई आधार नहीं है। उन्होंने इसे मातृभूमि सम्मान का गीत माना। 1923 में कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता कर रहे मोहम्मद अली जौहर ने वंदे मातरम गायन का सबसे पहले विरोध किया। यह विरोध किसी धर्म से नहीं बल्कि खिलाफत की राजनीति से निकला था। अधिवेशन में पंडित विष्णु दिगंबर पुलस्कर ने जब पूरा गीत गाया तो मोहम्मद अली जौहर मंच छोड़ करके चले गए। ये मंच छोड़ना उनका व्यक्तिगत निर्णय था, लेकिन झुकना कांग्रेस की नीति बन गई थी। जौहर की इस राजनीतिक आपत्ति के बाद कांग्रेस ने राष्ट्रगीत के पक्ष में खड़े होने की बजाय एक समिति बना दी और 1937 में फैसला हुआ कि केवल 2 पद गाए जाएं, वह भी अनिवार्य न हो। यह धार्मिक सहिष्णुता नहीं, यह राष्ट्रीय आत्मसमर्पण था कांग्रेस का। वंदे मातरम पर समझौता ये भारत विभाजन की एक मनोवैज्ञानिक भूमिका को बनाने की दिशा में एक षड्यंत्र था। 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा जिस खंडित वंदे मातरम को मान्यता दी गई वह कांग्रेस की उसी तुष्टीकरण नीति का परिणाम था। राष्ट्र ने गीत को अपनाया, लेकिन कांग्रेस पहले ही उसे काट चुकी थी। उसी तुष्टीकरण ने अलगाववाद को ताकत दी और अंततः देश का दुर्भाग्यपूर्ण विभाजन भी हुआ था। वंदे मातरम धरती माता की वंदना है, भारतीय आत्मा की पुकार है। इसके साथ किया गया समझौता एक गीत का अपमान नहीं, यह भारत के राष्ट्रबोध का अपमान था और उस पर किया गया एक क्रूर प्रहार है। आज कुछ लोग उसी विभाजनकारी पौधे को सींच रहे हैं। मान्यवर, उसको जिस रूप में जो 1923 में हुआ था, जो 1937 में हुआ था, वही जहर फिर से देश के अंदर घोलने का प्रयास हो रहा है। तब राष्ट्रगीत को निशाना बनाया गया, आज राष्ट्रभाव को इसका निशाना बनाने का प्रयास हो रहा है। इसलिए निर्विवाद रूप से कहा जाना चाहिए कि वंदे मातरम का विरोध न धार्मिक था, न आस्थाजन्य था, यह विशुद्ध रूप से एक राजनीतिक विरोध था और राजनीतिक विरोध है। यह कुछ चंद राजनीतिक दलों के तुष्टीकरण की नीति, सत्ता लोलुपता, वैचारिक कायरता का दुष्परिणाम है।
इसकी कीमत देश ने चुकाई है, जिसकी गूंज आज भी हम सबको सुनाई देती है। मान्यवर, वंदे मातरम की जब हम बात करते हैं तो वास्तव में यह हम सबके लिए कैसे अंतःकरण से हर भारतीय को एक नई दिशा देता है। यह भाव हमारी भावनाओं के साथ साथ हमारे कर्तव्यों में भी झलकता हुआ दिखाई देता है। हम लोग इस बात को मानते हैं कि वंदे मातरम का अर्थ केवल मातृभूमि को प्रणाम करना नहीं, बल्कि यह वचन देना है कि हम उसकी रक्षा करेंगे, उसे समृद्ध और गौरवान्वित बनवाएंगे। महोदय, जब कोई किसान अपनी भूमि को उपजाऊ बनाता है, जब सैनिक सीमाओं पे डट करके देश की सीमाओं की रक्षा करता है, जब एक आदर्श शिक्षक अपने छात्र को संस्कारित करता है, और जब भारत का युवा नवाचार से देश का नाम रोशन करता है, तब वंदे मातरम अपनी सार्थक रूप से जीवित दिखाई देता है। आज की युवा पीढ़ी इस गीत के मूल भाव को अपने जीवन का हिस्सा बनाए, इस दृष्टि से यह आवश्यक है कि सदन इस पर चर्चा करें। इन 150 वर्षों में दमन से मुक्ति तक, गुलामी से गरिमा तक, विभाजन से विकास तक भारत ने एक लंबी यात्रा तय की है। आज समय है गलती सुधारने का, तुष्टीकरण की भूलों से सीखने का, वंदे मातरम की गरिमा को पुनर्स्थापित करने का। और मैं पूरे सदन से इसके बारे में अपील करूंगा। और मैं तो अध्यक्ष जी आपसे भी इस बारे में अनुरोध करूंगा कि वास्तव में जिस अमर कीर्ति का यह महत्वपूर्ण गीत है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय का आनंद मठ उपन्यास का, उस आनंद मठ उपन्यास को इसमें से हर सदन के सदस्य को जरूर एक बार देखना चाहिए, उसका अध्ययन करना चाहिए। कैसे आनंद मठ उपन्यास के माध्यम से उस समय की बंगाल की त्रासदी के बारे में, अत्याचार के बारे में, शोषण के बारे में, और फिर राष्ट्र भाव को जगाने के एक नए मंत्र के रूप में इस गीत ने भारत के अंदर एक नई चेतना का संचार करने में सफलता प्राप्त की थी। कैसे आनंद मठ का सन्यासी भारत की सुप्त चेतना को अत्याचार के खिलाफ, शोषण के खिलाफ जागरण करने में आगे काम कर रहा है। और आनंद मठ से जुड़ी हुई उपन्यास की प्रतियां सभी माननीय सदस्यों को एक बार प्राप्त हो और वे एक बार देखेंगे तो उनको लगेगा कि वास्तव में यह हर भारतीय का भाव है, जिसे वंदे मातरम के माध्यम से बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अपने इस गीत के माध्यम से इस देश को देने और आने वाली पीढ़ी को एक नई प्रेरणा प्रदान की है। और मेरा इस पूरे सदन से अनुरोध है कि वंदे मातरम के 150 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में हम संकल्प लें कि वंदे मातरम केवल अतीत की स्मृति न रहे, बल्कि हम सब के लिए भविष्य का भी एक संकल्प बने, जो संकल्प एक नए भारत का है, श्रेष्ठ भारत का है, आत्मनिर्भर और विकसित भारत का है। इस संकल्प के साथ हम सब सहभागी बने। इस विश्वास के साथ आपने 150 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में राष्ट्रगीत पर इस विशेष चर्चा को आज यहां पर स्वीकार किया है। मैं इसके लिए एक बार फिर से अध्यक्ष जी आपका और पूरे माननीय सदन का
हृदय से धन्यवाद करता हूं और विश्वास करता हूं कि उस संकल्प के साथ हम सब जुड़ करके अपने क्रांतिकारियों, उन महापुरुषों के संकल्पों को आगे बढ़ाने का काम करें जिन्होंने देश की आजादी के लिए अपना बलिदान दिया था। धन्यवाद। जय हिंद।